अरे रामू बेटा, यह तो बहुत भारी है, मैं कैसे उठाऊंगा इसे। रुको चाचा, मैं तुम्हारे लिए एक गाड़ी बना देता हूँ। दोस्तों, आपको तो पता ही होगा, हम लोग बहुत ईमानदार हैं और गरीब भी, पर चाचा के तो आगे पीछे कोई नहीं। चाचा दिन रात मेहनत मजदूरी करते रहते हैं। क्या करें यार, अब गरीबी को कौन मिटा सकता है। चलो, इसमें हम क्या ही कर सकते हैं अब। पर आप लोग एक काम कर सकते हो, हमारे वीडियो को एक लाइक और एक सब्सक्राइब जरूर से कर देना और कमेंट में लिख देना आपके प्यारे चाचा का नाम। देखो दोस्तों, कितनी अच्छी गाड़ी बन गई है, तो मेरे चाचा को दे देता हूँ।